हाय वीवर्स, वेलकम टू माय चैनल माय फेवरेट्स। और आज की हमारी रेसिपी है चिकन मंदी, अरेबियन चिकन मंदी। ये अरेबियन डिश है जो मैं आज आपको सिखा रही हूँ, जिसके लिए हमें ज़्यादा चीज़ें नहीं चाहिए होंगी। इसमें मैंने गरम मसाले लिए हैं। अक्सर अरेबियन डिशेस में लाल मिर्च नहीं डलती, तो इसमें मैंने छोटी इलायची आधा चम्मच, सफ़ेद ज़ीरा आधा चम्मच, हल्दी 1 चम्मच और दालचीनी आधा चम्मच, लौंग आधा चम्मच और नमक हस्बे जायका तकरीबन 1 चम्मच। इसको मैंने डाल के मिक्स करके रखा है। इसके साथ हमें चाहिए तकरीबन 2 से 3 चम्मच लेमन जूस। और ये ऑयल लिया है हमने 2 तकरीबन टेबल स्पून। और ये चिकन मैंने लिया है 700 ग्राम, जिसको धोकर कट लगाकर मैंने रखा है। ठीक है। और ये हमारी चावल की रेसिपी है। तकरीबन 700 ग्राम मैंने चावल लिए हैं। हमें इसके साथ थोड़ी सी लहसुन चाहिए तकरीबन 1 चम्मच। और ये थोड़ा सा गरम मसाला, 6-7 छोटी इलायची, थोड़ी सी काली मिर्ची और 5-6 लौंग। ठीक है। और इसके साथ हमें तकरीबन 1 बड़ी प्याज चाहिए होगी, जो मैंने काट के रखी है। तो सबसे पहले हम बनाएंगे, मैरिनेट करके रखेंगे चिकन मंदी का मसाला। सबसे पहले हम डालेंगे मसाला, इसके साथ डालेंगे लेमन जूस और थोड़ा सा ऑयल। इसको अच्छे से मैरिनेट करेंगे। ये अरेबियन डिश है, इसमें लाल मिर्च अरबियन नहीं खाते और मसाले भी बहुत कम से खाते हैं, इसलिए बिल्कुल लाइट सी रेसिपी हमें बनानी है। ये बिल्कुल लाइट से मसाले, इसको हम तकरीबन 1 घंटे के लिए छोड़ देंगे इसी तरह मैरिनेट खाने के लिए। तो दूसरी तरफ फिर हम तब तक चावलों की तैयारी कर लेते हैं। इसको मैरिनेट के लिए 1 घंटा छोड़ देंगे। ये चिकन को हमारा 1 घंटा हो गया है। अब हम असल में ये बनती है स्टीम पे, तो मैंने पहले से 3 कप पानी डाल के बॉयल कर लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे, इस तरह की कोई रेक हो आपको या कोई जाली हो घर में, तो उस पर रख के इसको बना सकते हैं। इसको तकरीबन हमने तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए स्टीम पे छोड़ देना है, इस तरह से। ठीक है। और इसका जो पानी निकलेगा वो यकीनन नीचे ही जाएगा, तो उसको ज़ाया नहीं करना, क्योंकि असल चिकन मंदी हमारी इसी पानी से ही बनेगी। ठीक है। इसको ढक के रखते थे 20 से 25 मिनट के लिए। ये तकरीबन 20 मिनट हो गए हैं। तब तक हम दूसरी तरफ चावल बनाने की तैयारी करते हैं। इसको मज़ीद 5 मिनट छोड़ देते हैं। आइए शुरू करते हैं। थोड़ा सा डालेंगे ऑयल और साथ में डालेंगे प्याज। इसको बिल्कुल हल्का ब्राउन करना है, बिल्कुल लाइट सा। ये प्याज हमारी सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला साबित, इसके साथ डालेंगे लहसुन और इसमें डालेंगे पानी। तकरीबन 1 लीटर डाल देती हूँ पानी। थोड़ी सी नमक डाल देंगे। इस पानी को हमने इसमें डालना है जो चिकन मंदी बनाई है। ये चिकन बिल्कुल तैयार है हमारी। अब हम ये चिकन निकाल देंगे और जो बाकी पानी बचा है उसमें वो प्याज वाला पानी मिक्स कर लेंगे। फिर उसके बाद एक उबाल आने पर चावल डालेंगे। ये पानी अब हम इसमें डाल देंगे। इसमें थोड़ा और पानी ऐड करेंगे चावलों के हिसाब से। हमने 700 ग्राम चावल लिए थे और पानी हमने उतना जितना डल जाए। ये पानी हमारा बिल्कुल बॉयल हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे चावल। पानी तकरीबन 1.5 लीटर था, क्योंकि चावल हमारे 700 ग्राम थे, तकरीबन 3 पाव। इस हिसाब से डबल पानी डालते हैं। ये अरेबियन रेसिपी है, बिल्कुल सिंपल सी, बिल्कुल आसान सी। मेरी कोशिश होती है कि आसान से आसान सी रेसिपी सिखाऊं आप लोगों को कम से कम वक्त में। इसमें सारे चावल डाल देंगे। चावलों का पानी बिल्कुल खुश्क हो गया है, देखते हैं थोड़ा सा भी है। इसको भी 5 मिनट तक और छोड़ देते हैं। बिल्कुल पानी खुश्क हो जाए तो हम इसको बंद कर रख देंगे तकरीबन 10 मिनट के लिए।
ये बिल्कुल पानी खुश हो गया। अब हम इसको दम पे रखेंगे तकरीबन 10 मिनट के लिए। ठीक है, ये चावल बिल्कुल तैयार हैं हमारे। ये थी हमारी आज की डिश चिकन मंदी की। उम्मीद है कि पसंद आएगी। बहुत आसान सी रेसिपी है, एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और मेरे चैनल को जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और दुआ में याद रखें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।